और दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आइए वीडियो चालू करें। यह वीडियो एक ऐसे ऐप के बारे में बता रहा हूँ जिसमें उस ऐप्स का उपयोग करने पर आपको बहुत ही फायदा होगा। उस ऐप्स की मदद से आप अन्य नंबर से किसी को भी कॉल कर सकते हैं, अपने दोस्तों का मजा ले सकते हैं। इस ऐप्स को गलत उपयोग में ना लें। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में सर्च बार में लिखना होगा मैजिक कॉल। पे लिखना होगा मैजिक कॉल। सेकंड नंबर पर आया है मैजिक कॉल वॉइस चेंज। इसमें वॉइस भी चेंज होती है और अन्य नंबर से कॉल जाता है। इसे इंस्टॉल करेंगे। मैंने मोबाइल पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, आप इसे इंस्टॉल कर लें। इसे 1 मिलियन लोगों ने डाउनलोड करा है। इसकी रेटिंग भी 4 पॉइंट की है, बहुत अच्छी रेटिंग है। इंस्टॉल होने के बाद इसे ओपन करें। ओपन होने पर इसका कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इसके अंदर आप लड़की की आवाज़ में, कार्टून की आवाज़ में, टोन लिखा टोन की आवाज़ में, बच्चे की आवाज़ में, मेल की आवाज़ में बातें कर सकते हैं। इसे उपयोग में कैसे लाते हैं इसको मैं आपको तो अच्छी तरह से बताता हूँ। सबसे पहले इसको ओपन करेंगे तो इसने नंबर मांगेगा, तो अपने कॉन्टेक्ट नंबर इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इसके अंदर अपने को किसी को कॉल करना है तो सनी लिखा है, लड़की को बात करनी है तो इसके ऊपर क्लिक करें। पहले टेस्ट करना है, टेस्ट कर लीजिए। इसमें किसी आवाज़ सुनाई देगी, हेलो। इसमें जैसे बोलेंगे लड़की की आवाज़ सुनाई देगी। और कॉल करना है तो एक कॉल की बटन दी है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये नंबर मांगेगा। इसमें जो नंबर अपने को डालना है, जिस पे कॉल करना है, उस पर कर सकते हैं। इसमें रिचार्ज, इसमें पॉइंट आते हैं, इसमें रिचार्ज करने का रहता है। रिचार्ज करने पर रिचार्ज पे क्लिक करिए। वो नहीं, मेरे पास अभी 14 कॉइन है। ऑफर दिए है, योर क्रेडिट बैलेंस इज 14 कॉइन्स। इसको बढ़ाना है तो यहाँ पे लिखा है वॉचिंग वीडियो, इस पर क्लिक करना। इसमें 2 प्रकार के वीडियो दिखाई देंगे, 2 प्रकार के वीडियो दिखाई देंगे। वीडियो को देखना है अपने को। 3 बार देखने पे यहाँ पर क्रेडिट आ जाते हैं और आप आसानी से किसी भी कॉल कर सकते हैं और अपने दोस्तों का मजा ले सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगे कमेंट में आके जरूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और वीडियो को शेयर करना। धन्यवाद।